ऊपर देखो सीधा बर्फ़ मिल रही है और सामने तो पत्थर है, तो रास्ता देखते हमें मिलेगा कि नहीं। तो वही वही पाँव में लग गया एक रास्ता। एक तो इसका ना बहुत को बचा के चलना पड़ रहा है मुझे, KTM का अंडर वैली एग्जॉस्ट भी बहुत वो है, और दूसरा इसका बोल्डर्स बड़े बड़े गिरे हुए हैं, थोड़ा सा ही रास्ता मिल रहा है। बाइक का भी ध्यान देना पड़ रहा है पूरा। तो भाई यहाँ तो रास्ता ही नहीं है, पतला सा रास्ता, बार बार बाइक बंद हो जा रही है।